हार्ट ब्रेक, ब्रेकअप फीलिंग, ऐसी चीजें नेचर ने इसलिए बनाया है, पेन सिस्टम को इसलिए बनाया है ताकि ह्यूमन क्लोज रिलेशन को मेंटेन करे। क्योंकि बुढ़ापे में जब बॉडी वीक हो जाएगा, बीमारियों से आप ग्रसित हो जाओगे, तब आपके क्लोज लोग ही होंगे जो आपको संभालेंगे। जब आपकी दोस्ती किसी फ्रेंड से टूट जाती है, तब दोस्ती के टाइम के सीक्रेट्स को आप अब भी किसी को नहीं बताते हो मॉरल वैल्यूज के चलते, तब उसे कहते हैं एंटीग्रिटी। और अगर ऐसा होता है कि दोस्ती टूटी और आप सब उसके बारे में बुराई करना शुरू कर दिए, ये करने ऐसा छेड़ापन करना शुरू कर दिए, तो इसको कहते हैं लैक ऑफ इंटीग्रिटी। दुनिया भर में जितने भी राउंड अबाउट यानी गोल चक्कर हैं, हमेशा यही पाया गया है कि एक्सीडेंट्स के नंबर 40% से ज्यादा कम हो जाते हैं। गोल चक्कर हर गाड़ी को स्लो कर देता है, हेंस टकराने के लेस चांस। और अगर गोल चक्कर ना हो, सिर्फ सिग्नल हो, तब ज्यादा चांस है एक्सीडेंट्स का।